Hello kids, welcome back. This is your mentor Neetu. We are doing Mathematics Whirlwinds Class 7 by Brain Root. So today we are starting Chapter 9, Rational Numbers. So rational numbers aapne pehle I think nahi kiya hua. You have done fractions. So ab hum iske baare mein padhenge. So let us start getting ready. The world most popular fast food, we eat it everywhere at home, in restaurants and on street corners. Some 3 billion pizza are sold each year. The United States alone consumes an average of 46 slices per person pizza. Okay. So I hope everyone likes it. Pizza nowadays it's very popular among the children, among the adult people also. So we like it very much. So now modern pizza evolved from similar flat bread dishes in Naples, Italy, and in 18th or early 19th century. So one question is over here, what is 2 slices of pizza as a fraction? Okay, now we are coming to rational numbers. It's a new concept for you, but it's very easy and interesting. I hope you will enjoy it, you will like it. So let us start. We have already studied about natural numbers, whole numbers, integers and fractions. आपने ये सब पढ़ लिया है प्रीवियस क्लासेस में. नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं, होल नंबर्स क्या होते हैं, फ्रैक्शंस क्या होते हैं और इंटीजर्स क्या होते हैं. सो नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट रेशनल नंबर. इट इज अ नंबर दैट कैन बी रिटन एज द रेशियो ऑफ 2 इंटीजर्स. जब हम 2 इंटीजर को किसी रेशियो में किसी फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख देते हैं, that becomes a rational number. So rational number can be expressed as a by b, means as a fraction where a and b are integers and b is not equal to 0 is called a rational number. Kabhi bhi denominator 0 nahi hota. Okay, ab aap kahenge this is a fraction. फ्रैक्शन में क्या होता है, फ्रैक्शन में हम फॉर्म यही लेते हैं, ए बाय बी ही लेते हैं या पी बाय क्यू, एनी लेटर्स यू कैन टेक. बट ए और बी हमारे क्या होते हैं, होल नंबर्स. और यहाँ पे ए और बी हमारे क्या है, इंटीजर्स. यानी फ्रैक्शन में हम नेगेटिव नंबर नहीं कंसिडर करते. अगर सपोज मैं कहूँ -1/2 तो दिस इज नॉट अ फ्रैक्शन बिकॉज होल नंबर इज ऑलवेज पॉजिटिव. हम 0, 1, 2 लेते हैं तो ये -1/2 है. दिस इज द रेशनल नंबर बिकॉज -1 इज एन इंटीजर. ओके, सो फॉर एग्जाम्पल सम एग्जाम्पल्स गिवन -3/4, 5/11 लाइक दिस. दीज ऑल आर रेशनल नंबर्स. नाउ सम इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स अबाउट rational numbers. So some points you have to keep in mind. The first point, every natural number is a rational number, such as 2, 4, 16, 104. यानी हर एक natural number को हम rational number की form में लिख सकते हैं. नीचे क्या आ जाएगा हमारे पास, 1 as a denominator, right? Second point, 0 is also a rational number. Since 0 can be written as 0/1, तो 0 को भी हम fraction की form में यानी rational number की form में लिख सकते हैं. So it is also a rational number. Now third point, every integer is a rational number. जैसे -6/1, -13/1, तो जितने भी integers हैं सब के सब क्या होते हैं, rational numbers. Now the next is, every fraction is a rational number. Okay, जितने भी fraction हैं वो सब क्या हैं, rational number. तो जितने natural number हैं, whole number हैं, integers हैं और fraction हैं, all are rational number.
Okay, so as we know that every natural is an integer, so quotient of two integer is a rational number, such as like this. Okay, every natural is an integer, so quotient of two integer is a rational number. तो आपने देखा कि रेशनल नंबर के पास सब कुछ है, नेचुरल नंबर भी है, होल नंबर भी है, इंटीजर्स भी हैं, फ्रैक्शन भी है. तो रेशनल नंबर जो है वो सबसे बड़ा सेट है. ओके, सो अभी हम आगे बात करते हैं. सो लाइक दिस, हेयर इन -3/8 न्यूमरेटर इज -3 एंड डिनोमिनेटर इज 8. हमें कुछ रेशनल नंबर्स गिवन है, उसके हम न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर की बात कर रहे हैं. लाइक इन -11/23 न्यूमरेटर इज -11 एंड द डिनोमिनेटर इज 23. इट्स वेरी मच क्लियर. -19/-40 न्यूमरेटर इज -19 एंड डिनोमिनेटर इज -40. सो वन इंफॉर्मेशन इज हेयर, द टर्म रेशनल कम्स फ्रॉम द वर्ड रेशियो. A rational number is a ratio of the integers. हम rational number को ratio of integers की term में भी define कर सकते हैं. Okay? Now we are talking about positive rational numbers. अब rational numbers में भी क्या है? Positive भी हैं और negative भी हैं. Positive means जिनका plus sign होगा और negative means जिनका minus sign होगा. So let us see, when numerator and denominator either both are positive or both are negative, या दोनों plus में हो या दोनों minus हो, because minus minus भी क्या बन जाता है हमारा plus. If numerator and denominator both are positive or both are negative, तो वो क्या बन जाएगा हमारा positive rational number. Negative कब बनेगा? If out of numerator and denominator one of them is negative, अगर अब दोनों में से कोई एक भी negative होगा, जैसे इसमें numerator negative है, इसमें denominator negative है, तो ये क्या बन जाएंगे हमारे negative rational number. Okay, I hope this is clear to you. Now one info bit is here, if both numerator and denominator are negative or positive, then the rational number is positive. And if one, either denominator or numerator is negative, then the rational number is negative. Now we are talking about properties of rational number. Ab kuch properties hain. Property 1, when numerator and denominator of a rational number is multiplied by same non-zero number, then the value of rational number does not change. जैसे हम fraction में करते हैं, सेम नंबर से हम ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो हमारे पास क्या आते हैं, वो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन होते हैं. ऐसे ही रेशनल नंबर में हम सेम नंबर से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर सकते हैं, तो वो जो वैल्यू है दैट वुड बी सेम. सो दीज आर नोन एज इक्विवेलेंट रेशनल नंबर. अगर हमने -4/5 लिया है, इसको हमने 3 से मल्टीप्लाई किया तो -12/5, फिर 4 से मल्टीप्लाई किया -16/20. सो दीज आर व्हाट, दीज आर इक्विवेलेंट रेशनल नंबर ऑफ -4/5. ओके, सेम एज इन फ्रैक्शन. नाउ सम एग्जांपल्स वी हैव. एग्जांपल 1, राइट 5 इक्विवेलेंट रेशनल नंबर्स टू फॉलोइंग रेशनल नंबर. द फर्स्ट वन -3/7. -3/7 है. अब हमें इसके इक्विवेलेंट रेशनल नंबर फाइंड करने हैं. तो सेम वे है, आप मल्टीप्लाई कर दो सेम नंबर से. लाइक 2 से मल्टीप्लाई किया, 3 से किया, 4 से किया, 5 से कर दो, 6 से, 7 से, 8 से, एनी नंबर. तो हमें कितने चाहिए, 5 नंबर चाहिए, तो हमने 2, 3, 4, 5, 6 से मल्टीप्लाई कर दिया. सो वी आर गेटिंग दीज रेशनल नंबर, -6/14, -9/21, and like we are getting 5 equivalent rational numbers. अब ऐसे ही B part है -8/13. तो हम इसमें क्या करेंगे, इसको भी हम पहले 2 से multiply कर दें, फिर 3 से, फिर 4, फिर 5, फिर 6. So we are getting these equivalent rational numbers.
very easy. Okay, I hope this is clear to you. Now, example 2, x plus minus 2 by 5 as a rational number with numerator 6. अब A part में हमें क्या लाना है? Numerator 6 बनाना है. इस rational number में हमें numerator को 6 बनाना है. और हमें given क्या है? Minus 2. यानी minus 2 को हमें 6 बनाना है. तो minus 2 को हम किससे multiply करें? अगर हम 3 से करेंगे तो वो minus 6 बनेगा. हमें चाहिए plus 6, तो हम minus 2 को minus 3 से multiply कर देते हैं. तो हमने ऊपर भी माइनस 3 से मल्टीप्लाई किया है, तो हमें नीचे भी माइनस 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. तो ये क्या आएगा आपका? 6 अपॉन माइनस 15. नाउ द बी पार्ट, माइनस 18. न्यूमरेटर क्या है हमारा? माइनस 18. तो हम क्या करेंगे? अब हमें माइनस चाहिए, तो हम इसको 9 से कर देते हैं सिंपल. सो माइनस 2 इंटू 9, 5 इंटू 9. That is minus 18 by 45. Okay, I hope this is clear to you. Very easy. Now, example 3. Express 3 upon minus 7 as a rational number with denominator 21. अब हमें denominator चाहिए 21. तो हम क्या करेंगे? हमारे पास 3 upon minus 7 है. One thing more, आप इसको minus 3 by 7 भी लिख सकते हैं. ओके आप नेगेटिव साइन चाहे न्यूमरेटर में लगाएं, चाहे डिनोमिनेटर में लगाएं, और चाहे सेंटर में लगाएं, वैल्यू रिमेन्स सेम. अब यहाँ पे हमें माइनस 7 गिवन है, तो हमें 21 बनाना है. तो आप या चाहे माइनस को ऊपर ले जाओ, माइनस 3 बाय 7 लिख दो, या फिर इन्होंने क्या किया है, माइनस 3 से मल्टीप्लाई कर दिया. तो माइनस 7 इंटू माइनस 3 21, and 3 into minus 3, minus 9. Okay? Now, B part, minus 35 है. तो अब हम क्या करेंगे? Minus 7 से minus 35 कैसे आएगा? अगर हम 7 को 5 से कर दें, तो minus 7 into 5, ऊपर भी into 5, so 15 upon minus 35. I hope these are clear to you. No problem. Okay, now property 2. When a rational number a by b is divided by same non-zero number, then the value of the rational number does not change. जैसे बताया था कि हम ऊपर नीचे सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ऐसे ही हम ऊपर नीचे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को सेम नंबर से डिवाइड भी कर सकते हैं. तो वैल्यू जो रैशनल नंबर की है वो चेंज नहीं होगी, वो इक्विवेलेंट रैशनल नंबर्स आ जाएंगे. सो लेट अस सी वन एग्जांपल, 56 अपॉन माइनस 64. अब आप देखो ये दोनों के दोनों नंबर्स 8 से डिविजिबल हैं, तो हमने 8 से डिवाइड कर दिया न्यूमरेटर को भी और डिनोमिनेटर को भी. सो व्हाट वी आर गेटिंग? वी आर गेटिंग 7 अपॉन माइनस 8, राइट? नाउ एग्जाम्पल 4, express 27 upon minus 69 as rational number with numerator minus 9. हमें क्या करना है? Numerator हमें 27 given है, उसको हमें बनाना है minus 9. Small बनाना है, यानि divide करना पड़ेगा. तो 27 को हम किससे divide करें कि 9 आएगा हमारे पास? That is 3. हमें minus चाहिए, तो हम minus 3 से divide कर देते हैं. ओके, सो 27 डिवाइड बाय माइनस 3, 16 माइनस 69 डिवाइड बाय माइनस 3. तो ऊपर आ जाएगा, न्यूमरेटर आ जाएगा माइनस 9, और नीचे नेगेटिव नेगेटिव क्या बन जाएंगे? पॉजिटिव. दैट इज 23. तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा? माइनस 9 बाय 23. ओके, इसे आप ऐसे भी कर सकते हैं, 27 अपॉन माइनस 69 है ना, तो माइनस 27 अपॉन 69 लिख दो और डिवाइड बाय 3 कर दो, तो ये आ जाएगा माइनस 9 अपॉन 23. ओके, दिस इज इजियर वे. उसमें थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो सकते हो कि नेगेटिव से करना है, पॉजिटिव से करना है, बट व्हेन यू विल डू प्रैक्टिस देन देयर वुड बी नो प्रॉब्लम. ओके, एवरीथिंग इज इजी, बस उसको आपने समझना है अच्छे से.
right? Now example 5, express minus 16 by 64 as a rational number with denominator 8. अब हमारे पास रेशनल नंबर है, हमें डिनोमिनेटर को क्या बनाना है, 8 बनाना है. तो हम क्या कर देंगे, 16 और 64 है, 64 से 8 कैसे आएगा, जब आप डिवाइड करोगे 8 से, यानी डिवाइड बाय 8, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर. सो व्हाट वी आर गेटिंग, माइनस 2 बाय 8. सो दिस इज द आंसर. ओके, नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट लोएस्ट फॉर्म और सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ अ रेशनल नंबर. जैसे हम फ्रैक्शन में करते हैं, इफ़ यू रिमेंबर, लोएस्ट टर्म, लोएस्ट फॉर्म, रेशो में भी करते हैं. यानी लोएस्ट टर्म का मतलब क्या होता है, उसको जितना आप कट कर सकें, यानी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में कोई भी कॉमन नंबर, कोई भी कॉमन डिवाइजर ना हो एक्सेप्ट 1. सो सी, अ रेशनल नंबर a by b इज सेट टू बी इन द लोएस्ट फॉर्म और इन द सिंपलेस्ट फॉर्म इफ a एंड b बोथ हैव नो कॉमन फैक्टर अदर देन 1, सच एज लाइक 17 by 29 है, इन्हें हम फर्दर कट नहीं कर सकते. सो दीज आर, दिस इज द लोएस्ट फॉर्म. अब जैसे माइनस 2 बाय 8 है इस क्वेश्चन में, इसमें क्या है, माइनस 2 बाय 8 इज नॉट इन द लोएस्ट फॉर्म, क्योंकि 2 और 8 को आप फर्दर कट कर सकते हैं 2 से. ओके, सो सिमिलरली हियर लाइक 19 अपॉन माइनस 63 है, नथिंग इज कॉमन, इसको हम फर्दर कट नहीं कर सकते हैं. सो दिस इज द सिंपलेस्ट और लोएस्ट फॉर्म. ओके, नाउ If given rational number a by b is not in the lowest form, then divide both numerator and denominator by their HCF, means highest common factor. अगर वो lowest form में नहीं है तो हमें उन्हें cut करना है by their HCF. So let us see example 6. Find whether the following rational numbers are in the lowest form. Convert into the lowest form of those rational numbers which are not in the lowest form. अगर वो lowest form में हैं तो it's okay. But अगर वो नहीं है तो उसे हमें change करना है. A part minus 63 upon 108. अब 63 और 108 दोनों किससे divisible हैं? 9 से. तो हम क्या करेंगे, दोनों को 9 से divide कर देंगे. So divide by 9, numerator, denominator divide by 9. तो आपके पास क्या आ जाएगा, minus 7 by 12. Okay? Similarly B part minus 45 upon minus 160 है. आप पहले इसको positive बना सकते हैं, negative negative तो बन गया positive. अब 45 और 160 दोनों किस number से divisible हैं, 5 से. तो हम क्या करेंगे, डिवाइड बाय 5, नीचे भी डिवाइड बाय 5. सो आंसर इज 9 by 32. ओके, आई होप दीज आर क्लियर टू यू. नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट स्टैंडर्ड फॉर्म. अब स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है, रैशनल नंबर इन द लोएस्ट फॉर्म इज सेट टू बी इन द स्टैंडर्ड फॉर्म इफ द डिनोमिनेटर इज पॉजिटिव. लोएस्ट फॉर्म में अगर डिनोमिनेटर पॉजिटिव होगा तो उसको हम बोलेंगे स्टैंडर्ड फॉर्म. अगर डिनोमिनेटर नेगेटिव होगा, दैट इज नॉट द स्टैंडर्ड फॉर्म. सी एग्जांपल 7, एक्सप्रेस ईच ऑफ द फॉलोइंग रेशनल नंबर इन स्टैंडर्ड फॉर्म. ए पार्ट 7 अपॉन माइनस 13. अब आप देखो इसमें लोएस्ट, दिस इज द लोएस्ट फॉर्म, 7 और 13 किसी और नंबर से डिविजिबल नहीं है, बट जो नीचे डिनोमिनेटर है दैट इज नेगेटिव. हमें क्या करना है, इसको पॉजिटिव बनाना है. तो हम ये नेगेटिव साइन कहाँ लगा देंगे, न्यूमरेटर के साथ. तो ये क्या बन जाएगा हमारा, माइनस 7 by 13. सिंपली आपने माइनस को शिफ्ट ऊपर कर देना है. ओके, नाउ बी पार्ट 22 अपॉन माइनस 77. अब 22 और 77 दोनों कट हो सकते हैं 11 से. तो हम 11 से कट कर दें, आ जाएगा 2 अपॉन माइनस 7. अब हमें स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है तो इस नेगेटिव को ऊपर लिख देंगे. सो आंसर इज माइनस 2 बाय 7. ओके,
Now property 3, two rational numbers are equivalent only when the cross product of both rational numbers are equal. कोई दो रैशनल नंबर हैं वो इक्विवेलेंट हैं या नहीं हम कैसे चेक कर सकते हैं? हम उन्हें क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे लाइक दिस. ए बाय बी एंड सी बाय डी आर टू रैशनल नंबर. ए बाय बी इक्वल टू सी बाय डी ओनली व्हेन ए इंटू डी इक्वल्स टू बी इंटू सी. सी एग्जांपल 8, स्टेट वेदर द फॉलोइंग रैशनल नंबर्स आर इक्विवेलेंट. ए पार्ट है 4 बाय माइनस 72 एंड 2 बाय माइनस 36. हमने क्या किया, क्रॉस मल्टीप्लाई 4 इंटू माइनस 36 माइनस 144 एंड हेयर 2 इंटू माइनस 72 माइनस 144. दोनों की प्रोडक्ट सेम है, इट मीन्स दीज आर इक्विवेलेंट. ऐसे ही बी पार्ट है माइनस 8 बाय 12 एंड 10 बाय माइनस 15. 8 into minus 15, 120, 12 into 10, 120, both are same, so these are equivalent, okay? So be sure all integers and fractions are rational numbers. 0 is neither a positive nor a negative rational number. All the positive rational numbers along with 0 are known as non-negative rational number. जितने भी पॉजिटिव रैशनल नंबर हैं उसको हम जीरो के साथ कंबाइन कर देंगे तो उनको हम बोलेंगे नॉन नेगेटिव रैशनल नंबर्स. ओके, नाउ चेक योरसेल्फ. टू क्वेश्चंस गिवन, यू कैन ट्राई ऑन योर ओन. नाउ वी आर कमिंग टू कॉन्सेप्ट हाइलाइट्स. अ रैशनल नंबर इज अ नंबर ऑफ द फॉर्म पी बाय क्यू वेयर पी एंड क्यू आर इंटीजर्स एंड क्यू इज नॉट इक्वल टू जीरो. P is numerator and Q is the denominator. Some examples are these. Now all integers and fraction are rational number. The number 0 is neither a positive nor a negative rational number. A rational number is said to be in standard form if its denominator is a positive integer and the numerator and denominator have no common divisor other than 1. यानी वो lowest form में हो और denominator positive हो. Now on moving from left to right on a number line, the value of the number increases. Therefore every positive rational number is greater than 0 and every negative rational number is less than 0. So any positive rational number is greater than any negative rational number. कोई भी पॉजिटिव नंबर नेगेटिव नंबर से बड़ा होता है, इसीलिए कोई भी पॉजिटिव रैशनल नंबर जो है वो नेगेटिव रैशनल नंबर से बड़ा होगा. ओके, दिस इज वेरी मच क्लियर टू यू. सो नाउ द नेक्स्ट इज टू कंपेयर टू रैशनल नंबर पी बाय क्यू एंड आर बाय एस. वी हैव द फॉलोइंग रूल्स. हमने क्या करना है, उनकी क्रॉस मल्टीप्लाई करनी है. अगर पी इंटू एस क्यू इंटू आर, पी इंटू एस is bigger than r into q hai, the first fraction is bigger. And if p into s is less than r into q hai, the second fraction is bigger. Or if dono ki product equal hai, then these are equivalent. Right? Now exercise 9.1 based on such type of examples. Like the first one, express each of the following as a rational number with the positive denominator. जैसे बी पार्ट है यहाँ पे नेगेटिव है तो हम क्या लिख देंगे, माइनस 12 बाय 19. माइनस को आप न्यूमिरेटर के साथ लिख देंगे. ओके, नाउ द सेकेंड वन, एक्सप्रेस 1 बाय 6 एज रैशनल नंबर विद न्यूमिरेटर. अब हमारे पास क्या है, 1 बाय 6 रैशनल नंबर दे रखा है और हमें न्यूमिरेटर को चेंज करना है. लाइक न्यूमिरेटर हमें सपोज सी पार्ट है माइनस 40 बनाना है, तो 1 बाय 6 है तो 1 को माइनस 40 कैसे बनाएंगे, माइनस 40 से मल्टीप्लाई कर देंगे न्यूमिरेटर एंड डिनोमिनेटर को. तो ये क्या आएगा, माइनस 40 अपॉन माइनस 240. ओके, सो लाइक दिस यू कैन ट्राई रिमेनिंग पार्ट्स. द थर्ड वन, एक्सप्रेस 5 बाय 9 एज अ रैशनल नंबर विद डिनोमिनेटर. लाइक बी पार्ट 54 है, 5 बाय 9 है, 9 को 54 कैसे बनाएंगे, 9 सिक्स जा, सो 5 सिक्स जा, सो 30 बाय
54. Okay, now the fourth one, express the following in the standard form. तो स्टैंडर्ड फॉर्म में पहले हमें लोएस्ट फॉर्म में चेंज करना है उसको. माइनस माइनस है, ये बन गए दोनों प्लस. 81/99 है, कट कर दो 9 से, तो 9/11. लोएस्ट फॉर्म है, डिनोमिनेटर पॉजिटिव है, तो ये क्या आ जाएगी हमारी स्टैंडर्ड फॉर्म. ओके, आई होप दिस इज क्लियर टू यू. Now question number 5, 6, 7, 8 you can try on your own. Try these sums. Now we are coming to absolute value of rational number. जैसे absolute value of a natural number या of an integer हम करते हैं, ऐसे ही हम बात करते हैं absolute value of a rational number. So this is very simple. The absolute value of a rational number is a rational number itself with positive sign. और आपको पता है absolute value के लिए हम two vertical lines लेते हैं. Like here, rational number p by q है, उसकी absolute value क्या होगी? p by q. और अगर वो negative है, तब भी वो क्या होगा? Positive p by q. Like example 1, find the absolute value of -6/7. ये क्या आ जाएगा? 6/7. इसकी वैल्यू क्या आएगी? 13/25. इसकी वैल्यू क्या होगी? 18/23. नाउ रिप्रेजेंटेशन ऑफ रेशनल नंबर्स ऑन द नंबर लाइन. अभी आपने प्रीवियस क्लास में यू हैव लर्न हाउ टू रिप्रेजेंट इंटीजर्स ऑन द नंबर लाइन. अब हम इसमें बात करेंगे कि हम कैसे रैशनल नंबर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं नंबर लाइन पर. सो पॉजिटिव इंटीजर्स लाई टू द राइट ऑफ जीरो. यू नो वेरी वेल, जीरो की राइट साइड पे पॉजिटिव इंटीजर्स होते हैं और लेफ्ट साइड पे नेगेटिव इंटीजर्स होते हैं. एज वी मूव लेफ्ट टू राइट द वैल्यू ऑफ द नंबर इंक्रीजेज. जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो वैल्यू ऑफ नंबर इंक्रीज होती है. And the distance between any two consecutive integer is the same. Rational number can also be represented on the number line in the same way. ऐसे ही हम represent करेंगे rational number को. So what is the procedure? The A part, draw a number line. पहले आपने क्या करना है? एक number line draw कर दो. You know very well how to draw a number line. Say 0, 1, 2, 3, 4, 5. And this side negative, -1, -2, -3. Divide equally the one part of the number line as many as the number belongs to denominator of the given rational number. Suppose हमारा denominator 4 है, तो हमने क्या करना है? 1 और 2 के बीच में 4 equal parts. ऐसे 2 और 3 के बीच में 4 equal parts. Let us see example, it would be more clear to you. Like example 2, represent 1/4 on the number line. अब आपने क्या करना है? Line draw की number line. अब denominator 4 है, तो हम क्या करेंगे? We divide one part of the number line into 4 equal parts. यानी 0 के बाद हमने 4 equal parts ले लिए. 1, 2, 3, 4. और ये हमारा क्या बन जाएगा? 1. Because 4/4 means this is 1. यानी 0 और 1 के बीच में आपने ले लिए 4 parts. 1, 2, 3, 4th. And 4th is itself 1 only. तो 1/4 है, तो first part is 1/4. अगर 2/4 है, तो second part is 2/4. अगर third part है, that is 3/4. Okay, I hope this is clear to you. Now, next example 3, represent 2/3 and -2/3 on the number line. अब हमें क्या करना है? 2/3 और -2/3 को number line पे represent करना है. The first step, draw a line and let the point representing 0 be O. 0 हमने show कर दिया. Okay, line draw की हमने. Now, denominator 3 है, तो हम क्या करेंगे? 0 और 1 के बीच में 3 equal parts, ऐसे ही 1 और 2 के बीच में 3 equal parts लेंगे. Okay? Now,
अब हमें चाहिए 2/3, तो हम 0 से यानी पॉजिटिव है तो दिस विल लाई ऑन राइट साइड, तो हम 0 से स्टार्ट कर देंगे काउंटिंग 1, 2, 3, यानी दिस इज 2/3। आपने विद द हेल्प ऑफ रूलर इक्वल स्पेस लेना है बीच में, ओके। सो अब जैसे -2/3 है तो ये कहाँ पे लाई करेगा, दिस विल बी ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, तो हम यहाँ से हमने 3 इक्वल पार्ट्स लिए हैं 0 और -1 के बीच में, तो 1, 2, सेकेंड इज रिप्रेजेंटिंग -2/3, ओके। आई होप दिस इज क्लियर टू यू। नाउ एग्जाम्पल 4, राइट द रेशनल नंबर रिप्रेजेंटिंग द पॉइंट्स ए बी सी डी ई एफ जी एच आई जे के एल एम एन एंड पी ऑन द नंबर लाइन, सम पॉइंट्स आर मिसिंग, हमें ये फाइंड करने हैं। अब हम देखते हैं यहाँ से 0 से हमने स्टार्ट किया, ए बी सी डी इट्स गिवन, और यहाँ पे हमें जी इज गिवन 7/6, तो ए हमारा क्या हो जाएगा फर्स्ट पार्ट 1/6, देन दिस इज 2/6, 3/6, 4/6, 5/6, 6/6, 7/6, 8/6, 9/6, 10/6, 11/6 एंड 12/6। और अगर हम m पे आएंगे तो नेगेटिव आएगा -1/6, -2/6 एंड p इज -3/6, ओके लाइक दिस, राइट। आई होप दिस इज क्लियर टू यू। नाउ कंपैरिजन ऑफ रेशनल नंबर, so we know that every positive rational number is greater than 0, every negative is less than 0, and any positive is greater than any negative rational number. We know very well, positive जो है वो 0 से बड़ा होगा, negative जो है वो 0 से छोटा होगा, और जितने भी positive numbers हैं वो negative numbers से बड़े होंगे. Now method of comparing two rational numbers. So how to compare two rational number? There is one method given. Rule 1, express each of the two given rational number in their standard form. If their standard form same, then they are equal. For example, -20/35 and 12/-21. जब हमें इसे standard form में convert करेंगे, यानी पहले lowest form में लेके आएंगे, आप कैसे करेंगे, ये दोनों नंबर 5 से कट हैं तो -4/7, ये दोनों नंबर 3 से कट हैं तो -4/7, इनकी स्टैंडर्ड फॉर्म सेम है, इट मींस दीज आर इक्वल। नाउ इफ द स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ द टू रेशनल नंबर इज नॉट सेम, सपोज स्टैंडर्ड फॉर्म इज नॉट कमिंग सेम, देन टेक द एलसीएम ऑफ द पॉजिटिव डिनोमिनेटर। फिर हम क्या लेंगे, एलसीएम लेंगे डिनोमिनेटर्स का, यानी डिनोमिनेटर्स को हम सेम बनाएंगे। देन फाइंड द इक्विवेलेंट रेशनल नंबर ऑफ द गिवन नंबर्स विद एलसीएम एज द डिनोमिनेटर, यानी आपने डिनोमिनेटर को सेम बनाना है। द नंबर हैविंग द ग्रेटर न्यूमरेटर इज ग्रेटर, जिसका न्यूमरेटर बड़ा होगा दैट नंबर इज ग्रेटर, ओके। अभी आप एग्जाम्पल करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल 5, which of the two rational number is greater in each of the following pairs? 0 or 3/7 mein we know positive is always greater than 0, so it is simply you can write 3/7 is bigger than 0. B part mein 17/-3 and 5 is positive, so 5 is bigger than 17/-3. C part mein ek negative hai aur ye 0 hai, तो 0 इज ऑलवेज बिगर देन नेगेटिव रेशनल नंबर। अब यहाँ पे ये दोनों पॉजिटिव हैं डी पार्ट में, 3/4 और 4/7, और ये स्टैंडर्ड फॉर्म में ऑलरेडी, तो इसको हम कैसे कंपेयर करेंगे, हम एलसीएम ले लेंगे डिनोमिनेटर्स का 4 और 7 का, दैट इज 28, तो 3/4, 4/7, तो यहाँ पे आएगा 4 × 7, 28 बनाएंगे दोनों को, 428 कैसे बनेगा इंटू 7, तो यहाँ पे भी इंटू 7, 728 कैसे बनेगा इंटू 4, तो यहाँ पे भी इंटू 4,
तो ये आएगा 21/28, 16/28. तो कौन सा बड़ा है? 21 इज बिगर, इट मीन्स द फर्स्ट वन इज बिगर. ऐसे आप ई पार्ट करेंगे, ई पार्ट में क्या है, -7/8, -3/4, दोनों नेगेटिव हैं, दोनों का एलसीएम ले लो, डिनोमिनेटर का 8 और 4 का एलसीएम क्या आएगा, 8 ओनली. तो फर्स्ट वाला तो एज इट इज रहेगा, ओके. सेकेंड में -3/4, 4 × 2 × 2, तो -6/8. तो -7/8 एंड -6/8 दोनों को कंपेयर करो. सो विच वन इज बिगर, यू नो -6 इज बिगर देन -7, नेगेटिव में उल्टा होता है, 7 इज बिगर देन 6, बट -6 इज बिगर देन -7. तो सेकेंड रेशनल नंबर क्या हो जाएगा, बिगर. ओके, नाउ एग्जाम्पल 6, डू 36/-54 एंड -18/27 रिप्रेजेंट द सेम रेशनल नंबर. क्या ये दोनों सेम रेशनल नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं? तो पहले हम नेगेटिव को ऊपर शिफ्ट कर दें फर्स्ट रेशनल नंबर में, कट करके देखें इसको लोएस्ट फॉर्म में 6 से, ओके. फिर इट इज फर्दर बाय 3, 2/3, -2/3, और -18/27 9 से कट हो जाएगा, -2/3. तो दोनों का क्या आ रहा है, -2/3, यानी दीज आर इक्वल. ओके, सो आई होप दिस इज क्लियर टू यू. नाउ कंपेयरिंग टू रेशनल नंबर्स ऑल्टरनेट मेथड, द अदर मेथड. रूल 1, राइट द गिवन टू रेशनल नंबर इन देयर स्टैंडर्ड फॉर्म. पहले उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज कर दो, फिर आप क्या करो, रूल 2 में आपने क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई. एज आई टोल्ड यू अर्लियर, दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, पी इंटू एस, आर इंटू क्यू, कंपेयर कर देंगे. अगर p into s बड़ा है r into q से, इसका मतलब फर्स्ट फ्रैक्शन इज बिगर, और अगर q into r इज बिगर देन s into p, इट मीन्स सेकेंड फ्रैक्शन इज बिगर. सो इन जनरल टू रेशनल नंबर p by q एंड r by s आर इक्वल, अगर दोनों की प्रोडक्ट क्या है, इक्वल. ओके, एग्जाम्पल 7, कंपेयर द फॉलोइंग रेशनल नंबर 8/9 एंड 10/11, क्रॉस मल्टीप्लाई 8 × 11, 10 × 9, 88 एंड 90. तो 90 इज बिगर, इट मीन्स सेकेंड रेशनल नंबर इज बिगर. ऐसे बी पार्ट करेंगे, -2/7 एंड 3/-19. पहले इस नेगेटिव को ऊपर ले जाओ, तो -2/7, -3/19. ओके, सो अब क्रॉस मल्टीप्लाई, -2 × 19 एंड -3 × 7, तो -21 एंड -38. तो -21 बिगर है -38 से, तो सेकेंड रेशनल नंबर इज बिगर. ओके, नाउ एग्जाम्पल 8, अरेंज अ रेशनल नंबर इन डिसेंडिंग ऑर्डर. हमारे पास कुछ रेशनल नंबर्स हैं, उसे हमें अरेंज करना है डिसेंडिंग, डिक्रीजिंग, यानी ग्रेटेस्ट टू स्मॉलेस्ट. अब आप देखो, इसमें 3 जो हैं वो नेगेटिव हैं और 1 जो है वो 0 है. तो 0 इन सबसे बड़ा है, यानी सबसे पहले क्या आ जाएगा हमारे पास, 0. ओके, अब जो बाकी के 3 रेशनल नंबर हैं, पहले आप नेगेटिव साइन को न्यूमरेटर के साथ लगा दो, -5/6, -7/9 एंड -2/3, राइट. अब हम कंपेयर करेंगे इन्हें. अब हमने उन तीनों रेशनल नंबर का क्या ले लिया, एलसीएम डिनोमिनेटर्स का, यानी वो आ गया 18. तो -5/6 क्या बन जाएगा, 6 × 3, सो -5 × 3, -15/18. ऐसे ही -7/9 है, × 2 × 2, -14/18. एंड हेयर -2/3 × 6 × 6, -12/18. 0 को नो नीड टू शो, 0 रिमेन्स 0 ओनली. तो 0 इज द लार्जेस्ट वन. अब उसके बाद कौन सा आएगा, -12, -14 एंड -15 को कंपेयर करो,
तो माइनस 12 इज बिगर, तो माइनस 12 बाय 18, देन माइनस 14 बाय 18, देन माइनस 15 बाय 18. तो अब आप इनको ओरिजिनल फॉर्म में लिख दो, 0 दिस इज कॉरस्पॉन्डिंग टू माइनस 2 बाय 3, माइनस 7 बाय 9, माइनस 5 बाय 6. ओके, जब भी आपको मोर देन टू फ्रैक्शंस कंपेयर करना है तो इट्स बेटर टेक द एलसीएम ऑफ द डिनोमिनेटर. डिनोमिनेटर को सेम बनाएंगे और न्यूमरेटर्स को कंपेयर करेंगे. राइट, नाउ टू फाइंड द रेशनल नंबर्स बिटवीन गिवन रेशनल नंबर्स. अब हमें कोई दो रेशनल नंबर्स गिवन है, उनके बीच के रेशनल नंबर हमें फाइंड करने हैं. सो इफ एक्स एंड वाई आर एनी टू रेशनल नंबर एंड एक्स इज लेस देन वाई, तो हम कैसे कर सकते हैं, हाफ ऑफ एक्स प्लस वाई इज अ रेशनल नंबर लाइंग बिटवीन एक्स एंड वाई, यानी उन दोनों का सम लेंगे और उसका हाफ. ओके, दिस इज द वन वे. लाइक एग्जाम्पल 9, फाइंड टू रेशनल नंबर्स बिटवीन माइनस 2 बाय 3 एंड 5 बाय 6. हमने क्या किया, इन दोनों का सम ले लिया, माइनस 2 बाय 3 प्लस 5 बाय 6, और उसका हाफ कर दिया. एंड यू नो वेरी वेल हाउ टू ऐड, जैसे फ्रैक्शन में करते हैं सेम, डिनोमिनेटर को सेम बना देंगे, 3 और 6 है तो एलसीएम इज 6, सो 3 इंटू 2 माइनस 2 इंटू 2, तो ये आ जाएगा आपका माइनस 4 प्लस 5 बाय 6, यानी हाफ ऑफ 1 बाय 6, यानी 1 बाय 12. तो एक रेशनल नंबर आ गया आपका 1 बाय 12. अब हमें एक और फाइंड करना है, तो हम क्या करेंगे, वी कैन टेक दीज टू और वी कैन टेक दीज टू. आप कोई भी दो ले लो, इन्होंने फर्स्ट एंड मिडल माइनस 2 बाय 3 एंड 1 बाय 12 लिया है. तो अब इसके बीच में कैसे फाइंड करेंगे, सेम हाफ करेंगे, उन दोनों का सम कर देंगे. और सम कैसे लेना है, मेक द डिनोमिनेटर सेम बाय टेकिंग द एलसीएम ऑफ डिनोमिनेटर. इसको 12 बनाना है, 3 4 जा, सो माइनस 2 इंटू 4, ये नंबर एज इट इज रहेगा, तो माइनस 8 प्लस 1 यानी माइनस 7 बाय 12, यानी माइनस 7 बाय 24. तो आपके पास ये दो रेशनल नंबर आ जाएंगे. ऐसे ही आप जितने मर्जी रेशनल नंबर फाइंड कर सकते हैं, क्योंकि दो रेशनल नंबर के बीच में इनफाइनाइटली मैनी रेशनल नंबर्स लाई. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. नाउ लाइक एग्जाम्पल 10, फाइंड 5 रेशनल नंबर्स बिटवीन माइनस 2 एंड माइनस 1. अब एज आई टोल्ड यू दैट मेथड, हाफ ऑफ द सम ऑफ द रेशनल नंबर, उसमें थोड़ा सा लेंथी हो जाता है. दिस इज द शॉर्टर वे. इसमें आप क्या करो, जैसे ए पार्ट है माइनस 2 एंड माइनस 1, हम क्या करेंगे, रिप्रेजेंट द टू इंटीजर एज रेशनल नंबर विथ कॉमन डिनोमिनेटर. माइनस 2 एंड माइनस 1 है ना, तो कुछ इसका डिनोमिनेटर लेते हैं, सेम डिनोमिनेटर. तो हमने क्या किया, सपोज हम 10 ले लेते हैं डिनोमिनेटर में, तो नीचे 10 कैसे आएगा, 1 इंटू 10 और माइनस 2 इंटू 10 करना पड़ेगा, तो माइनस 20 बाय 10. ऐसे ही माइनस 1 इंटू 10, नीचे 1 इंटू 10, तो माइनस 10 बाय 10. अब माइनस 20 और माइनस 10 के बीच में माइनस 19, माइनस 18, माइनस 17, माइनस 16, माइनस 15, माइनस 14, माइनस 13, माइनस 12, माइनस 11 लाइक, यू नो वेरी वेल. तो जितने भी आएंगे ये नंबर्स, उनके साथ हम लगा देंगे डिनोमिनेटर 10, तो ये सारे हमारे क्या हो जाएंगे, रेशनल नंबर. ओके, जितना बड़ा आप डिनोमिनेटर लोगे, उतने ज़्यादा आप रेशनल नंबर्स फाइंड कर सकते हैं. ओके, तो एनी 5 यू कैन राइट डाउन. जैसे बी पार्ट है माइनस 3 बाय 4 एंड माइनस 4 बाय 3, हमने क्या किया, 4 और 3 का कॉमन डिनोमिनेटर यानी एलसीएम 12 ले लेंगे, ये क्या बन जाएगा, 4 इंटू 3 माइनस 3 इंटू 3 यानी माइनस 9 बाय 12, और इसमें क्या बन जाएगा, माइनस 16 बाय 12. अब माइनस 9 और माइनस 16 के बीच के इंटीजर्स क्या आएंगे, माइनस 10,
minus 11, minus 12, minus 13, minus 14, minus 15. So, up any 5 you can write, okay? So, this is very interesting way, this is very easy way. So, prefer this method. Now, check yourself, one question is given, you can try, you can compare these rational numbers. Now, concept highlights. There are unlimited number of rational numbers between any two rational number. As I told you, koi bhi do rational number ke beech mein unlimited rational number aate hain. Minus a by b is the additive inverse of a by b such that a by b plus minus a by b equal to 0. Additive inverse ki abhi hum baat karenge. I will tell you about this. Now, if p by q is a rational number, then q by p is a reciprocal or multiplicative inverse. Ye bhi hum study karenge. And the product of a number and its reciprocal is 1. Okay, and the reciprocal of 0 does not exist because division by 0 is not defined. So, these concepts I am telling you later on. Okay. Now, exercise 9.2 based on such type of examples. You can try these one, like the first one, which of the following pair represent the same rational number, like B part, minus 5 by minus 6 and 5 by 6. So, ye plus plus ban jayega, minus minus cut. So, 5 by 6, so they represent the same rational number. Aise second mein aap compare kar sakte hai, which one is greater, which rational number is greater, like B part, minus 5 by 11 or 0 hai. So, 0 is greater than minus 5 by 11, okay? Aise f part hai, isse hum kaise compare kar sakte hai? Cross multiply se, pehle numerator, negative sign numerator mein le jao. Ab hum kya kar denge? Cross multiply, minus 4 into 6, minus 5 into 3. So, minus 24, minus 15. So, minus 15 is bigger. It means second rational number is bigger. So, similarly, you can try remaining parts. These are very easy. Okay. Now, one puzzle is also given over here. You can try this one on your own. Now, we are talking about addition of rational number. Ab hum add kaise karenge? It is same as fraction. So, it's very easy. The addition of rational number is similar to the addition of fraction. Like example 1, add 1 by 2 and 1 by 4. So, what do we have to do? Denominator ko same banana hai. Yani LCM of 2 and 4. That is 4. So, 1 by 2 kya jayega? 1 by 2, yani 2 into 2, into 2, 2 by 4. Or 1 by 4 as it is. अब दोनों को ऐड कर दो 2 by 4 plus 1 by 4 यानी 2 plus 1 by 4 that is 3 by 4. So what is answer? Answer is 3 by 4. Now example 2 add a part 3 by 7 and minus 4 by 9. अब हम फिर क्या करेंगे? Denominator को same बनाएंगे LCM लेंगे LCM लिया 63. तो 3 by 7 yani 7 into 9, 3 into 9, 27 upon 63, minus 4 by 9 hai, 9 into 7, 4 into 7, minus 28 by 63. Ab in dono ko add kar denge, to ek positive hai, aur ek negative hai. To hi kya jayega humare paas, 27 minus 28, yani minus 1 by 63. Okay, now B part 11 by minus 6 plus minus 5 by 18 plus 1 by 2. अब आप क्या करेंगे? कभी भी denominator को negative अगर given है, तो उसे हम पहले positive बना देंगे. ये बन जाएगा minus 11 by 6. Okay, अब हम क्या करेंगे? 2, 18 and 6 का LCM लेंगे. So LCM is 18. यानि denominator को हम बना देंगे 18. तो यहाँ पर 6 into 3 minus 11 into 3, 6 3 है 18 होता है, तो 6 into 3 minus 11 into 3, 18 into 1, so minus 5 into 1, 2 into 9, so 1 into 9,
राइट तो आपके पास क्या आएगा माइनस 33 माइनस 5 प्लस 9. अब इसे सिंप्लीफाई कैसे करना है, दीज टू आर नेगेटिव तो माइनस 38 प्लस 9 दैट इज माइनस 29 अपॉन 18. ओके नाउ एडिटिव आइडेंटिटी, यानी क्या ऐड करें किसी रेशनल नंबर में कि उसकी आइडेंटिटी चेंज ना हो, इट रिमेन्स सेम. एडिशन ऑफ जीरो टू अ रेशनल नंबर डज नॉट चेंज द वैल्यू ऑफ द रेशनल नंबर. सो जीरो इज कॉल्ड द आइडेंटिटी एलिमेंट फॉर एडिशन. आप किसी भी रेशनल नंबर में या किसी भी नंबर में जीरो ऐड करेंगे तो वो नंबर सेम रहता है. ओके सो जीरो इज द एडिटिव आइडेंटिटी. Now additive inverse, we know that minus 7 plus 7 0, minus 9 plus 9 0. Okay, अगर हम किसी भी number में उसका negative add करते हैं तो sum क्या आता है 0. जैसे minus 3 by 5 में 3 by 5 add करेंगे तो sum is 0. तो किसी number में क्या add करें कि वो 0 बन जाए, यानी उसका negative. So that is the additive inverse. So minus 7 is the additive inverse of 7. Minus 3 by 5 is the additive inverse of 3 by 5 and vice versa. Okay. So in general, A minus A by B is the additive inverse of A by B such that their sum is equal to 0. Now subtraction of rational number. When you subtract one integer from the other, you add the additive inverse of subtrahend to the minuend. Like example, 12 minus 4, 12 plus minus 4. Yani, jab aap koi integer ko minus karte hain, iska matlab aap kya kar rahe hain? Usme addition kar rahe hain, uske additive inverse ki. So, jise 5 minus 13 hai, yani 5 plus minus 13. यानी माइनस 8. द सेम वे वी अप्लाई इन रेशनल नंबर. ओके लाइक हियर 3 बाय 5 माइनस 1 बाय 4. और आप जनरली इसको सिंप्लीफाई ऐसे भी कर सकते हैं सिंपल वे में. 3 बाय 5 माइनस 1 बाय 4 है, आप सिंपल एलसीएम ले लो डिनोमिनेटर का, यानी उसको सेम बना दो 20. सो 5 फोर जा 3 फोर जा 12 माइनस 4 5 जा 1 5 जा 12 माइनस 5 यानी 7 बाय 20. दिस इज द इजियर वे. नाउ एग्जांपल 3 सबट्रैक्ट 5 बाय 6 फ्रॉम 14 बाय 3. ओके यानी 14 बाय 3 को हम पहले लिखेंगे माइनस 5 बाय 6. आप इसको डायरेक्ट कर सकते हैं, मींस डिनोमिनेटर को सेम बना दो. लाइक 6 इज द एलसीएम, तो यहाँ पे क्या आएगा 28 माइनस 5 दैट इज 23 बाय 6. और आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 14 बाय 3 माइनस 5 बाय 6 है, वी कैन डू 14 बाय 3 प्लस माइनस 5 बाय 6, बट आई थिंक द प्रीवियस वन इज ईजियर फॉर यू. ओके सो प्रेफर दैट वन. नाउ बी पार्ट माइनस 4 बाय 7 फ्रॉम माइनस 1 बाय 8. तो ये क्या आएगा माइनस 1 बाय 8 माइनस माइनस 4 बाय 7. तो यू नो वेरी वेल माइनस माइनस क्या बन जाएगा प्लस 4 बाय 7. ओके और फिर इसको हम सिंप्लीफाई कर देंगे बाय टेकिंग द एलसीएम. एलसीएम इज 56. सो माइनस 1 इंटू 7 4 इंटू 8 तो आ जाएगा हमारे पास 25 अपॉन 56. राइट नाउ एग्जाम्पल 4 वॉट शुड बी एडेड टू माइनस 11 बाय 8 टू गेट 3 बाय 7. अब माइनस 11 बाय 8 में हम क्या ऐड करें कि हमें 3 बाय 7 मिल जाए. तो लेट द नंबर बी x. तो माइनस 11 बाय 8 प्लस x इक्वल्स टू 3 बाय 7. हम x को ऐसे ही रखेंगे जैसे हम इक्वेशन में करते हैं, ये जाएगा अदर साइड, ये बन जाएगा प्लस. तो 3 बाय 7 प्लस 11 बाय 8 मेक द डिनोमिनेटर सेम. एलसीएम इज 56. सो 7 इंटू 8 3 इंटू 8 24 प्लस 11 इंटू 7.
तो अब दोनों को ऐड कर देंगे, दैट इज 101/56. ओके, नाउ एग्जाम्पल 5, द सम ऑफ टू नंबर्स, टू रेशनल नंबर इज -14/5. इफ वन इज -3, फाइंड द अदर. ओके, सो लेट द नंबर बी x. -3 + x = -14/5 इक्वेशन बना लेंगे हम. x इक्वल्स टू, ये -3 को उधर शिफ्ट करेंगे, ये बन जाएगा +3. 3 को हम लिख देंगे 3/1, यानी अब हम ले लेंगे LCM. LCM इज 5, सो वी आर गेटिंग -14 + 15 मीन्स 1/5. सो आंसर इज 1/5. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. नाउ एग्जाम्पल 6, वॉट शुड बी सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम -3/4 टू गेट 5/7. सो लेट द नंबर बी x. -3/4 - x = 5/7. ओके, या तो आप माइनस x को एज इट इज रखो, इन्होंने क्या किया x को उधर शिफ्ट कर दिया. ओके, देन वी आर गेटिंग x इक्वल्स टू -3/4 - 5/7. अब हम ले लेंगे LCM 28, तो -3 × 7 एंड 5 × 4, तो आएगा -21 - 20. वी कैन सॉल्व इट, सो दिस इज द आंसर. सो एक्सरसाइज 9.3 इज बेस्ड ऑन सच टाइप ऑफ एग्जाम्पल्स. सो लेट अस सी हियर, लाइक B part -3/17 -2/51. तो ये क्या बन जाएगा, -3/17 + 2/51. अब मेक द डिनोमिनेटर सेम, यानी LCM आएगा 51, तो 17 × 3 = 3, यानी -9/51 + 2/51 एज इट इज. सॉल्व कर देंगे, -9 + 2 यानी -7/51. ऐसे आप सेकेंड एंड थर्ड क्वेश्चन यू कैन ट्राई ऑन योर ओन. फोर्थ सिंप्लीफाई, लाइक हियर बी पार्ट, यहाँ पे 4 नंबर्स हैं, 0 है, तो 0 हैज नो वैल्यू, आप 0 को छोड़ सकते हैं. सो व्हाट यू कैन राइट, 6/11 + 2/33 -5/44. ओके, तो हम क्या करेंगे, इसमें LCM ले लेंगे एंड देन वी कैन एड इट, राइट. लाइक हियर 7th क्वेश्चन, व्हाट शुड बी एडेड टू -8/9 टू गेट 1. तो लेट द नंबर बी x. सो -8/9 + x = 1, तो x क्या आ जाएगा, 1 + 8/9. तो आप 9 LCM लेंगे, 9 + 8 यानी 17/9. ओके, सो लाइक दिस यू कैन ट्राई रिमेनिंग पार्ट्स. नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट मल्टीप्लीकेशन ऑफ रेशनल नंबर्स. अब हम बात करते हैं मल्टीप्लाई की, जैसे हम फ्रैक्शन में करते हैं, सेम वे, सेम प्रोसीजर, नो नीड टू वरी. सो द प्रोडक्ट ऑफ मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू रेशनल नंबर इज जस्ट लाइक द प्रोडक्ट ऑफ टू फ्रैक्शन. वी नो दैट प्रोडक्ट ऑफ टू फ्रैक्शन, प्रोडक्ट ऑफ न्यूमरेटर डिवाइड बाय प्रोडक्ट ऑफ डिनोमिनेटर्स. द सेम रूल होल्ड्स ट्रू फॉर द रेशनल नंबर, प्रोडक्ट ऑफ टू रेशनल नंबर, प्रोडक्ट ऑफ न्यूमरेटर डिवाइड बाय प्रोडक्ट ऑफ डिनोमिनेटर. सपोज टू रेशनल नंबर है P/Q and R/S, तो इनका प्रोडक्ट क्या बनेगा, P × R / Q × S. लाइक एग्जाम्पल 1, फाइंड द प्रोडक्ट -15/7 × 3/2. न्यूमरेटर मल्टीप्लाई कर दो -15 × 3, डिनोमिनेटर 7 × 2 -45/14, राइट. सिमिलरली 5 × 1/3 है, इट इज 5/1 × 1/3, सो 5/3. द सेकेंड वन, -5/16 / 3/4. तो हम कैसे करेंगे, -5 × 3 एंड 16 × 4 -15/64. नाउ बी पार्ट,
4 by 7 and minus 14 by 5. तो आप इसे कैसे करेंगे? You can do 4 into minus 14 upon 7 into 5. जहाँ पे आप कट कर सकते हैं नंबर्स को, like 7 and 14. कट हो जाएंगे, आप कट कर दो. एक नंबर न्यूमरेटर से, एक नंबर डिनोमिनेटर से, by the same number. So that is minus 8 by 5. Okay, I hope this is clear to you. Now, reciprocal or multiplicative inverse of a rational number. Reciprocal क्या होता है? उल्टा. Like 1 by 2. इसका reciprocal क्या होगा? 2 by 1, यानी 2. So, for every non-zero rational number, there exists a rational number such that their product is equal to 1. किसी भी number को, like 2 by 5 है, 2 by 5 को किससे multiply करें कि वो 1 बन जाए? यानी उसके reciprocal से. Okay? Right? So, कोई भी rational number है, like 3 by 7 है, उसका reciprocal क्या होगा? उसका उल्टा 7 by 3. So, if P by Q is a rational number, then Q by P is a reciprocal or मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स. उसको हम क्या बोलेंगे? रेसिप्रोकल और मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स. एग्जाम्पल, रेसिप्रोकल ऑफ 8 बाई 35 इज 35 बाई 8. रेसिप्रोकल ऑफ माइनस 13 इज 1 अपॉन माइनस 13. एंड रेसिप्रोकल ऑफ 0 डज नॉट एग्जिस्ट बिकॉज डिवीजन बाई 0 इज नॉट डिफाइंड. हम किसी भी नंबर को 0 से डिवाइड नहीं करते, लाइक 2 बाई 0, इट इज नॉट पॉसिबल. राइट? बी श्योर रेसिप्रोकल ऑफ 1 इज 1 एंड रेसिप्रोकल ऑफ माइनस 1 इज माइनस 1. ओके? नाउ डिवीजन ऑफ रेशनल नंबर. In earlier classes, we have studied that division is the inverse of multiplication. We have also learned that division by a number is same as the multiplication by the inverse of the number. हम divide कैसे करते हैं? Division जो है वो multiplication का उल्टा है, inverse है. हम क्या करेंगे? Division को change कर देते हैं multiply में, और जिससे हम divide करते हैं उसका हम ले लेते हैं reciprocal. See, dividing 30 by 5 is same as multiply 30 by the reciprocal of 5. 30 divided by 5 है, I can write 30 into 1 by 5, answer is 6. So, यही same procedure हम rational number में follow करते हैं, fraction में follow करते हैं. This is true for rational number also. Thus, in general, if P by Q and R by S are any two rational number such that R by S is not zero, then how we divide it? P by Q divided by R by S means P by Q into S by R. हमने reciprocal ले लेना है second rational number का. Now, be sure division by 0 is not defined in case of rational number also. Now, example 3, divide 8 by minus 3 by minus 5 upon 2. So, 8 upon minus 3, division sign minus 5 by 2. आप क्या करेंगे? Division को change कर देंगे multiply में. तो 2 upon minus 5. Now, simplify it. So, what we are getting? 16 upon 15. Similarly, B part, minus 7 by 19 divided by 2 by minus 7 है. तो division change होगा multiply में, minus 7 by 2, दोनों negative हैं, plus हो जाएंगे. So, it is 49 by 38. Okay, I hope these are clear to you. Now, example 4, evaluate minus 2 by 3 plus minus 2 by 3 plus 30 times. यानी अब इसको हम 30 टाइम्स अगर ऐड करेंगे, इट इज वेरी लेंथी. एंड यू नो मल्टीप्लीकेशन इज अ रिपीटेड एडिशन. तो हम क्या करेंगे? माइनस 2 बाय 3 को 30 से मल्टीप्लाई कर देंगे. सो दैट इज व्हाट? दैट इज माइनस 20. नाउ बी पार्ट, माइनस 4 होल 3 बाय 5 50 टाइम्स. ये 50 टाइम्स है. अब इस रेशनल नंबर को हम क्या करेंगे? 50 से मल्टीप्लाई. पहले हम चेंज करेंगे, इट इज माइनस 20, 3 बाय 5
इंटू 50, तो 5 से कैंसिल हो जाएगा 10 इंटू माइनस 23 मीन्स माइनस 230. नाउ एग्जाम्पल 5 सिंप्लीफाई. हेयर वी हैव मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू रैशनल नंबर देन माइनस देन मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू रैशनल नंबर देन प्लस देन मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू रैशनल नंबर. तो हम क्या करेंगे, पहले मल्टीप्लीकेशन को सॉल्व करेंगे विद इन द ब्रैकेट. तो आपके पास फर्स्ट ब्रैकेट में क्या आएगा, 9 and 63, 9 sevens are 4 sevens are, और 7 7 cut. तो फर्स्ट ब्रैकेट में क्या बचेगा, -1. कम टू सेकेंड ब्रैकेट, सेकेंड ब्रैकेट में 17 threes are 3 twos are, -33/2. सेकेंड ब्रैकेट में क्या आएगा, -33/2. थर्ड ब्रैकेट में क्या आएगा, 5 twos are 2, 2s are 4, 2 4s are 8, +1/4. तो थर्ड ब्रैकेट में आएगा +1/4. सेकेंड ब्रैकेट के बाहर माइनस साइन है और अंदर भी नेगेटिव नंबर आ रहा है, तो ये बन जाएगा +33/2, यानी -1 +33/2 +1/4. अब हम इन तीनों को ऐड कर देंगे बाय मेकिंग द सेम डिनोमिनेटर, एलसीएम ले लेंगे, सो वी आर गेटिंग 63/4. ओके, वेरी इजी एंड इंटरेस्टिंग. आई होप दीज आर क्लियर टू यू. नाउ एग्जाम्पल 6, द प्रोडक्ट ऑफ टू रेशनल नंबर इज 11/12 इफ वन नंबर इज गिवन -55/84, फाइंड द अदर. लेट द वन नंबर बी x, -55/84 इंटू x क्या बन जाता है, 11/12. अब आप क्या करेंगे, अकॉर्डिंग टू इक्वेशन में हम क्या करते हैं, जो मल्टीप्लाई है वो डिवाइड हो जाएगा, जो डिवाइड है वो मल्टीप्लाई. तो 11 into 84, एंड यानी आपने क्या करना है, यहाँ पे जाके इसका रेसिप्रोकल ले लो, तो आपके पास ये आ जाएगा. अब आप नंबर्स को कट कर दो, 11 5s are 12 7s are, सो दिस इज 7/-5, और वी कैन राइट -7/5. आई होप दीज आर क्लियर टू यू. नाउ एग्जाम्पल 7, बाय वॉट नंबर शुड -7/8 बी डिवाइडेड टू गेट -5/6. तो हम क्या करेंगे, लेट द नंबर बी एक्स, -7/8 को हम एक्स से डिवाइड करें, -7/8 डिवाइड बाय एक्स इक्वल्स टू -5/6. ये डिवीजन है, चेंज होगा मल्टीप्लाई, 1/x बन जाएगा. अब हम क्या कर देंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, एक्स क्या आ जाएगा, -7/8 इंटू 6/-5, माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, और नंबर क्या आ जाएगा, 21/20. आई होप दीज आर क्लियर टू यू. नाउ एग्जाम्पल 8 इज गिवन, यू कैन ट्राई दिस वन ऑन योर ओन. नाउ वी आर कमिंग टू एक्सरसाइज 9.4 बेस्ड ऑन सच टाइप ऑफ एग्जाम्पल्स लाइक हियर. फर्स्ट क्वेश्चन बी पार्ट, 7/8 डिवाइड बाय डैश इक्वल्स टू -1. तो 7/8 को हम किससे डिवाइड करें कि -1 आए. 1 कैसे आएगा, अगर हम सेम नंबर से डिवाइड करेंगे 7/8 से, तो 1 आएगा, और अगर हम इसका नेगेटिव लेंगे तो दैट इज -1. सिमिलरली सेकेंड क्वेश्चन सिंप्लीफाई, यू कैन ट्राई दीज वन ऑन योर ओन. नाउ थर्ड क्वेश्चन बी पार्ट, 7/-8 इंटू 1/-14. डिवीजन है तो मल्टीप्लाई होके रेसिप्रोकल बन जाएगा. नाउ 7 2s are, सो -+, सो 1/16. ओके, सो लाइक दिस यू कैन ट्राई अदर पार्ट्स. नाउ लाइक 8th क्वेश्चन, बाय वॉट रेशनल नंबर शुड -7/44 बी मल्टीप्लाई टू ऑब्टेन 0. तो -7/44 को हम किससे मल्टीप्लाई करें कि 0 आए, 0 से. ओके, नाउ 11th क्वेश्चन, बाय वॉट रेशनल नंबर शुड -98/17 बी डिवाइडेड सो दैट द क्वेश्चन इज 28/119. यानी -98/17 डिवाइड बाय एक्स इक्वल्स टू 28/119. तो आप क्या करेंगे,
चेंज कर देंगे डिवीजन को, 1 बाय एक्स बन जाएगा. नाउ यू कैन फाइंड एक्स फ्रॉम हेयर लाइक वी हैव डन अर्लियर. सो सिमिलरली दीज क्वेश्चन यू कैन ट्राई ऑन योर ओन. Now we are coming to technology integration. Some filling the blanks and true and false given. You can try these one, and assertion and reasoning is also here. So you can go through this one also. Now we are coming to MCQ. Take the correct option. The first one, reciprocal of minus 26 is. What is the reciprocal of minus 26? That is 1 upon minus 26. और उसको हम क्या लिख सकते हैं? Minus 1 by 26. The second one, multiplicative inverse of minus 2 by 7, yani iska reciprocal, that is minus 7 by 2. From third question, x by 6 equals to 7 by minus 3, you can find x by cross multiply. Now the fourth question, 33 upon minus 55 in standard form, cut it by 11. So 3 by minus 5 is not the standard form because denominator must be positive. So answer is B. Okay. Now the fifth one, which is larger, out of 2 by minus 3 and minus 4 by 5, you can compare it by cross multiply, minus 2 by 3, minus 4 by 5. So minus 2 into 5, minus 4 into 3. Minus 10 and minus 12. So which one is bigger? The first one is larger or bigger. Okay. Similarly, sixth one, which is smaller, out of 5 by minus 6 and minus 7 by 12. Ye bhi aap kar sakte hain. Minus 5 by 6, minus 7 by 12. Cross multiply se, you can find out. Okay. So I hope this chapter is clear to you. Go through the chapter. Any problem, we can discuss it later on. So thank you for watching this video. Stay connected with us till the next video. Have a nice day. Take care.